ये लीजिए, ये देखिए इस प्रकार से वहाँ पर पानी ये देखिए कितना भयानक रूप है। ये देखिए कितना पानी है, यहाँ आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। ये खंबे में इसका हिसाब भी है, कोई नाप तोल। ये एक तरफ ये 69 m इस हिसाब से हैं, लेवल हैं। ये देखिए ये देखिए कितना खतरनाक और रुद्र रूप है पानी का। ऐसा लगता है कि सब कुछ अपने साथ बहा ले जाएगा। सब कुछ बोले तो सब कुछ। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इससे जनजीवन किस तरह प्रभावित हो सकता है, लोग किस तरह परेशान हो सकते हैं।